Hello and welcome back to our YouTube channel JK Exam Trip. My dear friends, जम्मू एंड कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की तरफ से एक नोटिस निकाला गया है, तो इस वीडियो में हम इसी के रिलेटेड बात करेंगे। जैसा कि आपको मालूम होगा कि फ्यू डेज अगो JKSSB ने एक नोटिस निकाला था, एक एडवांस नोटिस निकाला था जूनियर असिस्टेंट के टाइपिंग टेस्ट को लेके। उसमें उन्होंने बोला था कि जो हमारे पास जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग टेस्ट है वो फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल से जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो उसी टाइप टेस्ट को लेके जो शेड्यूल किया गया है 15 ऑफ अप्रैल 2024 से होने जा रहा है फेज फर्स्ट का टाइपिंग टेस्ट, किसका, जूनियर असिस्टेंट का। उसी के एडमिट कार्ड को लेके ये नोटिस जारी किया गया है। तो चलिए हम देख लेते हैं कि कौन कौन सी नोटिफिकेशंस की जो हमारे पास जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग टेस्ट है वो कौन कौन से नोटिफिकेशन की जो है वो होने जा रही है। तो सबसे पहले हमारे पास जो एडवर्टीजमेंट नोटिफिकेशन नंबर है 4 ऑफ 2021। इस एडवर्टीजमेंट नोटिफिकेशन के अंडर जिन भी कैंडिडेट्स ने जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए अप्लाई किया था उनका जो टाइपिंग टेस्ट है ये स्टार्ट होने जा रहा है 15 ऑफ अप्रैल 2024 से, और ये है हमारे पास फेज फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट का। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें, जो सेकंड हमारे पास नोटिस है वो है हमारे पास एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन नंबर 5 ऑफ 2021। तो जिन भी कैंडिडेट्स ने इस नोटिस के अंडर अप्लाई किया था जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए, तो उनका टाइपिंग टेस्ट भी 15 ऑफ अप्रैल से जो है वो स्टार्ट होने जा रहा है। अब अगर हम आगे बात करें यहाँ पे, नेक्स्ट जो हमारा नोटिफिकेशन है ये है हमारे पास 2 ऑफ 2022। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें तो जो हमारा नेक्स्ट नोटिफिकेशन नंबर है ये है हमारे पास 4 ऑफ 2022। तो जिन भी कैंडिडेट्स ने इन नोटिस के अंडर अप्लाई किया था जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए, तो उनका जो टाइपिंग टेस्ट है, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया कि जो हमारा फर्स्ट फेज का टाइपिंग टेस्ट है ये हमारे पास 15 ऑफ अप्रैल 2024 से जो है वो स्टार्ट होने जा रहा है। तो ये जो नोटिस है ये इसी के एडमिट कार्ड्स को लेके जो है वो जारी किया गया है। तो चलिए नीचे हम स्क्रॉल करके देख लेते हैं कि कब से जो है वो एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकेंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो आप एडमिट कार्ड है ये आप 9 ऑफ अप्रैल 2024 शाम को 4 बजे से जो है वो अपना अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। तो एडमिट कार्ड जो है जो इशू किया जाए JKSSB की तरफ से, इसमें सिर्फ कैंडिडेट्स को इन्फॉर्म किया जाएगा अबाउट नेम एंड एड्रेस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर और एग्जामिनेशन डेट के रिलेटेड एंड टाइम फॉर द कैंडिडेट। इस पर ये चीज़ें होंगी और ये आपको कहाँ पे डाउनलोड करना होगा, कौन सी वेबसाइट से, jkssb.nic.in से। उसके बाद यहाँ पे नीचे बोला गया है कि जो भी एडमिट कार्ड्स आर इशूड ओनली फॉर दोज कैंडिडेट्स whose type test has been scheduled till 30th of April 2024 फेज फर्स्ट। जो हमारा फेज फर्स्ट का टाइपिंग टेस्ट है ये हमारे पास 15 अप्रैल से लेके 30 अप्रैल तक चलेगा। तो उन्हीं कैंडिडेट्स का एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा जिनकी टाइपिंग टेस्ट जो है वो फेज फर्स्ट के अंदर होगी। उसके बाद जो फेज सेकंड होगा इसके लिए अलग से जो है वो इशू किए जाएंगे एडमिट कार्ड। यहाँ पे बोला गया है कि द एडमिट कार्ड्स फॉर द रेस्ट ऑफ कैंडिडेट्स विल बी इशूड लेटर विच शैल बी नोटिफाइड सेपरेटली इन अ फेज वाइज मैनर। 2 3 4 कैंडिडेट जितने ज़्यादा होंगे उतने ज़्यादा फेज में जो है वो टाइपिंग टेस्ट होगा। तो फर्स्ट फेज का जो है वो 9 ऑफ अप्रैल से जो है वो एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकेंगे, और जो हमारा सेकंड फेज शुरू होने जो सेकंड फेज होगा वो हमारा होगा 30 अप्रैल के बाद। तो उनके लिए जो एडमिट कार्ड होगा वो बाद में डाउनलोड होगा, तो उसको अलग से जो है वो JKSSB के द्वारा अपनी वेबसाइट पे नोटिफाई किया जाएगा। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें
तो जो कैंडिडेट्स हैं, कैंडिडेट्स कैन डाउनलोड देयर एडमिट कार्ड्स फ्रॉम द वेबसाइट यूजिंग देयर ईमेल आईडी एंड डेट ऑफ बर्थ। तो जिन भी कैंडिडेट्स का टाइपिंग टेस्ट होगा वो अपने एडमिट कार्ड JKSSB की वेबसाइट पे अपना ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ इंटर करके इजीली अपना जो है वो डाउनलोड कर सकेंगे। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें तो टाइप टेस्ट से एक हफ्ता पहले जो है वो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। देन जो है यहाँ पे कुछ और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, अगर मैं इसको डिटेल में डिस्कस करना स्टार्ट हो गया तो काफ़ी वीडियो लंबी बन जाएगी। तो आप सिंपली क्या कीजिए, JKSSB की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो विज़िट करें और उसके बाद जो भी यहाँ पे डिटेल इन्फॉर्मेशन है रिगार्डिंग एडमिट कार्ड्स, तो आप इसको जो है वो अच्छे से रीड कर लें। तो डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बस यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। सो इस वीडियो को हम इसी पे वाइंड अप करते हैं। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।